5 मिनट भी नहीं हुए मिलाने लगी। चल चल चल। आज सूरत के पास समुद्र किनारे हम खड़े हैं। ये समुद्र का नज़ारा आपको देखने को मिल रहा है। ये बड़ा अच्छा समुद्र, ये देखिए समुद्र की धारा हमारे करीब आती हुई। सूर्योदय हो जाएगा थोड़ी देर में और ये समुद्र का किनारा, वहाँ एक दूर एक नाव खड़ी है और ये देखिए किस तरीके से धाराएं आती हैं। जिस प्रकार समुद्र का कोई अंत नहीं है, उसी प्रकार हमारे विचारों का भी कोई अंत नहीं है। उसी प्रकार प्रकृति की शक्ति का कोई अंत नहीं है, परमात्मा का भी कोई अंत नहीं है, अनंत। ये समुद्र का किनारा, भगवान राम जब लंका पर गए थे तो समुद्र को पार करके पुल बनाया था और वो लंका पर विजय प्राप्त की। ये नेचुरल व्यू है, प्राकृतिक व्यू है, कभी कभी देखने को मिलता है। प्राकृतिक वातावरण यहाँ पर समुद्र बहुत पास है। तो कीप वाचिंग आवर चैनल, like and subscribe, share our video. जय श्री राम, वंदे मातरम।